यह दादी अपनी गाय के साथ हवाई जहाज में चढ़ती हैं, जिसे देखकर सुबह के सारे यात्री चिल्लाने लगते हैं। थोड़ी ही देर में जब प्लेन आसमान में उड़ने लगता है, अचानक उसमें आग लग जाती है। प्लेन में अफरा तफरी मच जाती है। सभी लोग डर के मारे चिल्लाते हुए आगे की ओर भागने लगते हैं और उस वक्त बूढ़ी दादी बिल्कुल शांत होकर अपनी गाय को थामे रहती हैं। कुछ देर बाद सब लोग प्लेन से कूदकर अपनी जान बचा लेते हैं और दादी अपनी प्यारी गाय के साथ भी किसी तरह जिंदा बच जाती हैं। लेकिन इतनी बहादुरी के बावजूद साहसी दादी के लिए कोई भी लाइक या सब्सक्राइब नहीं करता।